हमें सर्दियों में खांसी तो रहती है, लेकिन जब हम सोते हैं तो खांसी कुछ ज्यादा ही बढ़ जाती है, मानो जैसे खांसी और नींद की कोई दुश्मनी हो। अब सवाल आता है कि सोते समय ही खांसी ज्यादा क्यों आती है? जब भी हमें कफ होता है तो हमारा नाक बहने लगता है, जिसके कारण इन हिस्सों में म्यूकस की मात्रा कुछ ज्यादा बढ़ जाती है, जिस कारण जब हम सोते हैं तो म्यूकस हमारे गले में आ जाता है, जिससे हमें सांस लेने में प्रॉब्लम होती है और इस कारण रात में खांसी कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाती है। और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।